Next question says, what is the nature of distance time graph for uniform and non uniform motion of an object? तो यहाँ पे हमें पूछा जा रहा है कि डिस्टेंस टाइम ग्राफ में यूनिफॉर्म मोशन के बीच में कैसा नेचर होगा। तो नेचर की अगर हम बात करें डिस्टेंस और टाइम में और यूनिफॉर्म मोशन की बात करें तो वो कैसा होता है, एक स्ट्रेट लाइन होनी चाहिए, तभी वो हमारा क्या रिप्रेजेंट करेगा, यूनिफॉर्म मोशन। सेकेंड केस में अगर हम बात करें नॉन यूनिफॉर्म मोशन की तो वो कैसे भी बन सकता है। कैसे भी बनने की बात ये है कि हमारा जो टाइम होगा और डिस्टेंस होगा उसके बीच में कोई कांस्टेंट रिलेशन नहीं होगा। तो हो सकता है वो जिगजैग ग्राफ बन जाए, हो सकता है वो कोई और टाइप का कर्व बन जाए, तो कुछ भी टाइप हो सकता है डिस्टेंस और टाइम में अगर हम बात करें नॉन यूनिफॉर्म मोशन की। तो क्योंकि नॉन यूनिफॉर्म मोशन ऐसा मोशन होता है जिसमें हमारा जो डिस्टेंस और टाइम है वो अनइक्वल इंटरवल पे इंक्रीज़ करते हैं या डिक्रीज़ करते हैं। सो येस, यू कैन ड्रॉ एनी टाइप, आप लिख सकते हो, इसमें कोई भी टाइप ऑफ कर्व मिल सकता है आपको एंड यू मे गेट जिगजैग लाइन। बट अगर हम लेफ़्ट साइड की बात करें तो आपका कर्व कैसा होगा, इट विल बी अ स्ट्रेट लाइन। ठीक है, सो येस, दिस इज़ हाउ यू कैन राइट दिस क्वेश्चन। थैंक यू फॉर वॉचिंग। लेट्स नाउ स्टार्ट the second question.